अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकात। शुरू करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के उस नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ दाऊद तैयब और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल दाऊद जया। तो व्यूवर्स, आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो खांसी पर है। खांसी की वजूहात, एहतियाती तदाबीर और आसान घरेलू इलाज। सर्दियों की आमद है। मौसम के बदलते ही खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और छींकों का हमला ज़्यादा होता है। इसीलिए मौसम के बदलते ही हमें मोहतात हो जाना चाहिए। खांसी की अहम वजूहात में गले की खराबी, हलक की सोजिश, सांस की नाली में इन्फेक्शन, फेफड़ों की खराबी, मौसम की तब्दीली या फिर वायरल इन्फेक्शन की वजह से भी खांसी हो सकती है। मैं आप लोगों को यहाँ ये भी बताता चलूँ कि 2 साल से कम उम्र बच्चों को खांसी की दवाइयाँ अपनी मर्ज़ी से ना दें, बल्कि नहीं देनी चाहिए। कहते हैं ना कि हर एक्शन का एक ना एक रिएक्शन होता है, हर अमल का एक ना एक रद्द अमल होता है। तो अब जो भी दवाइयाँ खाती हैं उसके फ़ायदे के साथ नुकसानात भी होते हैं। तो एहतियात क्या करें? अगर तबीयत ज़्यादा ख़राब हो तो डॉक्टर से चेकअप कराएं और कोशिश करें कि एहतियाती तदाबीर और घरेलू इलाज करें। बल्कि मैं ये भी कहूँगा कि 6 साल से कम और 6 साल से बड़े लोग इतनी ज़्यादा दवाइयाँ ना खाएं। आज जो मैं आप लोगों को नुस्ख़ाजात बताऊँगा, यकीन करें वो आज ही उतना असर करते हैं जितना कि वो आज से 100 साल पहले करते थे। बात सिर्फ यकीन और मुस्तकिल मिजाजी की है। इतनी ज़्यादा और मुख्तलिफ़ दवाइयाँ खाने से हमारा इम्यून सिस्टम यानी क़ुव्वत मुदाफ़अत कम होती जा रही है, इसलिए तो हम इतना ज़्यादा बीमार होते हैं। तो चलो चलते हैं हम इलाज की तरफ। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को 2 घरेलू नुस्ख़ाजात बताऊंगा। दोनों ही बहुत आसान हैं और घरेलू हैं और बहुत मौसर हैं। जो आप लोगों को आसान लगे वो आप बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पहला नुस्खा नोट कर लें। आप लोगों ने 4 लौंग लेकर 1 कप पानी में डालकर उबाल लेने हैं। लौंग हमारे घर में, हमारे किचन में मौजूद होते हैं। तो 4 लौंग 1 कप पानी में डालकर 4 से 5 मिनट तक हल्की हल्की आंच पर पकाने हैं। फिर देखें कि लौंग का रंग उतर गया है, यानी लौंग ब्राउन हो गए हैं, तो आप लोगों ने चूल्हा बंद कर देना है। लौंग पानी के अंदर पड़े रहें। देखें कि पानी अब पीने के काबिल हो गया है, यानी चाय की तरह। ज़्यादा गर्म भी ना हो और ज़्यादा ठंडा भी ना हो। तो आप लोगों ने ये चाय की तरह गरम गरम पीना है। आप लोग ये पानी सुबह शाम इस्तेमाल कर सकते हैं और ये पानी आप लोग खाली पेट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि लौंग के अंदर एंटीबायोटिक्स खसूसियत पाई जाती है। ये आपकी बलगम, खांसी और गले की खराश को आराम देगा। मुकम्मल आराम के लिए आप लोग इसे 4 से 5 दिन इस्तेमाल करें। छोटे बच्चों के लिए फिर इसकी मिकदार आधी कर देनी है, मतलब आधे कप पानी में 2 लौंग डालकर उसको पकाना है। जो पहले तरीका मैंने आप लोगों को बताया उसी तरीके से फिर आप लोगों ने बच्चों को भी ये देने हैं, तो इंशाल्लाह वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। दूसरा नुस्खा नोट कर लें। आप लोगों ने आधा चम्मच, जो बड़ा खाने वाला चम्मच होता है, वो आप लोगों ने आधा चम्मच मेथी लेनी है। मेथी के बीज, जिसे मेथी दाना कहते हैं, वो लेनी है। 1 कप पानी में डालकर उबाल लें। 2 से 4 मिनट तक उसे हल्की हल्की आंच पर पकाएं। उसके बाद चूल्हा बंद कर देना है। जब वो पीने के काबिल हो जाए तो आप लोगों ने वो मशरूब चाय की तरह पीना है। अगर मेथी आप चबा सकते हैं तो वो चबा कर खा जाएं। ये बलगम के दुश्मन और खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और सांस की रुकावट में बेहद मुफीद है और ये मशरूब आप दिन में 1 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। मुकम्मल आराम के लिए 4 से 5 दिन इस नुस्खे को इस्तेमाल करना होगा। इसी तरह आप आधा चम्मच हल्दी 1 कप पानी में डालकर पी लें
وہ بھی کھانسی میں آرام پہنچائے گی۔ کھانسی کی شدت کو کم کرنے کے لیے آپ تھوڑی سی ادرک یا ملٹھی لے کر منہ میں رکھ لیں اور چوس لیں تو یہ بھی آپ کو فوری آرام پہنچائے گی۔ کھانسی کے دوران کھٹی، ٹھنڈی اور چکنائی والی چیزوں سے پرہیز کرنا ہوگا۔ تو یہ تھا میرا آج کا معلوماتی پروگرام، امید ہے آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ آپ ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔